आज़रीन, अब जो शायरा आपके दरमियान आने वाली हैं उनके लिए शेर यूं पढ़ा जाए अगर कि मैं अकेली ही चली थी जानिबे मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवा बनता गया। मेरी गुजारिश बड़ी बाजी हिना रिजवी हैदर साहिबा से है कि तशरीफ लाए। आदाब दिल्ली और गमक एंटरटेनमेंट और भावना जी और उनसे जुड़े सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जो मुझे यहाँ पर बुलाया। आप सब ने मुझसे पहले बहुत अच्छे लोगों को सुना है, बहुत खूबसूरत अशार, बहुत खूबसूरत शायरी और आप सब की समातें भी। तो बहरहाल मैं उन सब के बाद आई हूँ, पता नहीं आपको कैसी लगूँ, लेकिन सदर मोहतरम से इजाज़त एक मतलब और एक शेर से शुरुआत करती हूँ कि आईना दर आईना तस्वीर हो जाएंगे हम, आईना दर आईना तस्वीर हो जाएंगे हम और खुद ही अपने इश्क की तशहीर हो जाएंगे हम। क्या कहने, आईना दर आईना तस्वीर हो जाएंगे हम और खुद ही अपने इश्क की तशहीर हो जाएंगे हम और नफरतों से घर झटक दोगे तो कच्ची डोर है, नफरतों से घर झटक दोगे तो कच्ची डोर है, हाँ मोहब्बत के लिए जंजीर हो जाएंगे हम। क्या कहने, हाँ मोहब्बत के लिए नफरतों से घर झटक दोगे तो कच्ची डोर है, हाँ मोहब्बत के लिए जंजीर हो जाएंगे हम। एक मतलब और दो शेर और देखिए कि वो आसमां है तो हो मैं जमीन हूँ खुश हूँ। क्या बात, वो आसमां है तो हो मैं जमीन हूँ खुश हूँ और अना के शहर में जब से मकीन हूँ खुश हूँ। खुश हूँ क्या कहने, आसमां है तो हो मैं जमीन हूँ खुश हूँ, अना के शहर में जब से मकीन हूँ खुश हूँ और ये जानती हूँ कि रहते हैं सांप उसमें मगर, ये जानती हूँ कि रहते हैं सांप उसमें मगर अभी भी पहने वही आस्तीन हूँ खुश हूँ। क्या कहने हैं बाजी, वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया, ये जानती हूँ, बहुत शुक्रिया, ये जानती हूँ कि रहते हैं सांप उसमें मगर अभी भी पहने वही आस्तीन हूँ खुश हूँ और जमाना जाहिरी सूरत में ऐब ढूंढता है, ज़ाहिरी सूरत में ऐब ढूंढता है। मुझे गुमा है कि दिल से हसीन हूँ खुश हूँ। क्या कहने बाजी, क्या अच्छा शेर, वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया बाजी, फिर पढ़ दीजिए, बहुत अच्छा शेर। वो आसमां है तो हो मैं जमीन हूँ खुश हूँ, अना के शहर में जब से मकीन हूँ खुश हूँ और ये जानती हूँ कि रहते हैं सांप उसमें मगर अभी भी पहने वही आस्तीन हूँ खुश हूँ और जमाना जाहिरी सूरत में ऐब ढूंढता है, मुझे गुमा है कि दिल से हसीन हूँ खुश हूँ। क्या कहने, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और एक मतलब और एक शेर और देखिए कि दिल में कुछ ऐसे गमे इश्क को पाला जाए, दिल में कुछ ऐसे गमे इश्क को पाला जाए, लब से निकले तो फलक तक मेरा नाला जाए। क्या कहने हैं भाई, वाह वाह वाह, जैसे गमे इश्क को पाला जाए, लब से निकले तो फलक तक मेरा नाला जाए और कभी अशकों को भी कुछ दर्द उठाने दीजिए, कभी अशकों को भी कुछ दर्द उठाने दीजिए, दिल का हर बोझ तबस्सुम पे न डाला जाए। क्या कहने, अरे भाई क्या खूबसूरत शेर हो गया भाई, वाह वाह वाह, कुछ ऐसे गमे इश्क को पाला जाए, लब से निकले तो फलक तक मेरा नाला जाए और कभी अशकों को भी कुछ दर्द उठाने दीजिए, दिल का हर बोझ तबस्सुम पे ना डाला जाए। और एक मतलब एक शेर और देखिए कि पास रहकर जुदा से रहते हैं, पास रहकर जुदा से रहते हैं, दर्द होकर दवा से रहते हैं। क्या बात, पास होकर जुदा से रहते हैं, पास रहकर जुदा से रहते हैं, दर्द होकर दवा से रहते हैं और ख्वाब भी रिश्तेदार हैं शायद मुझसे अक्सर खफा से रहते हैं। क्या कहने, ख्वाब भी रिश्तेदार हैं शायद, पास रहकर जुदा से रहते हैं, दर्द होकर दवा से रहते हैं और ख्वाब भी रिश्तेदार हैं शायद मुझसे अक्सर खफा से रहते हैं। और एक मतलब और दो शेर और देखिए कि सांस लेने का भी हकदार नहीं हो सकता, सांस लेने का भी हकदार, सांस लेने का भी हकदार नहीं हो सकता, कोई इतना तो गुनाहगार नहीं हो सकता। क्या कहने भाई, वाह वाह, सांस लेने का भी हकदार नहीं हो सकता, कोई इतना तो गुनाहगार नहीं हो सकता
और खाक उड़ाते हुए सहरा में जुनूजात फिरूं, खाक उड़ाते हुए सहरा में जुनूजात फिरूं, ये मेरे इश्क का मियार नहीं हो सकता। क्या कहने, क्या कहने, बहुत अच्छा शेर है भाई, वाह वाह वाह। सहरा में जुनूजात फिरूं, ये मेरे इश्क का मियार नहीं हो सकता। और झूठ ये किसने उड़ाया है जमाने भर में, झूठ ये किसने उड़ाया है जमाने भर में, दूसरी बार कभी प्यार नहीं हो सकता। क्या कहने हैं भाई, क्या कहने हैं, बहुत अच्छा है। झूठ ये किसने उड़ाया है जमाने भर में, दूसरी बार कभी प्यार नहीं हो सकता। और एक गजल के एक मतलब और दो शेर और देख लें कि धूप साया बन गई है दश्त पैमाई के बाद। वाह वाह वाह, धूप साया बन गई है दश्त पैमाई के बाद, खार मरहम लग रहे हैं आबला पाई के बाद, खार मरहम लग रहे हैं आबला पाई, साया बन गई है दश्त पैमाई के बाद, खार मरहम लग रहे हैं आबला पाई के बाद। और भीड़ से वहशत हुई तो आ गए तन्हाई में, भीड़ से वहशत हुई तो आ गए तन्हाई में, वहशत दिल बढ़ गई फिर और तन्हाई के बाद। क्या कहने, बहुत अच्छा से वहशत हुई तो आ गए तन्हाई में, वहशत दिल बढ़ गई फिर और तन्हाई के बाद। और एक शेर की चुपके चुपके इश्क करने का कोई हासिल नहीं, चुपके चुपके इश्क करने, चुपके चुपके इश्क करने का कोई हासिल नहीं, इश्क में मंजिल मिला करती है रुसवाई के बाद। क्या कहने, चुपके चुपके इश्क करने का कोई हासिल नहीं, इश्क में मंजिल मिला करती है रुसवाई के बाद। और एक शेर और देखिएगा बतौर खास कि चैन कब माबूद को मिलना था आबिद के बगैर, हाय हाय हाय, चैन कब माबूद को मिलना था आबिद के बगैर, उसको भी हम चाहिए थे अपनी यकताई के बाद। हाय हाय हाय, चैन कब माबूद को मिलना था आबिद के बगैर, उसको भी हम चाहिए थे अपनी यकताई के बाद। और एक एक मतलब और एक दो शेर और देखिए कि किस्सा दिल किसी कागज पे रकम क्या होगा, किस्सा दिल, किस्सा दिल किसी कागज पे रकम क्या होगा, और दर्द का वजन जो लिख दे वो कलम क्या होगा। क्या कहने, किस्सा दिल किसी कागज पे रकम क्या होगा, दर्द का वजन जो लिख दे वो कलम क्या होगा। और आँख से दिल की घुटन कुछ तो निकल जाती है, आँख से दिल की घुटन कुछ तो निकल जाती है, इससे बढ़कर मेरे खालिक का करम क्या होगा। क्या कहने हैं भाई, वाह वाह वाह, आग से दिल की घुटन कुछ तो निकल जाती है, इससे बढ़कर मेरे खालिक का करम क्या होगा। और पुश्त पर मेरे कई जख्म हैं अब भी ताजा, पुश्त पर मेरे कई जख्म हैं अब भी ताजा, ऐ मेरे दोस्त तेरा अगला कदम क्या होगा। क्या कहने हैं भाई, वाह वाह वाह, कई जख्म हैं अभी ताजा, ऐ मेरे दोस्त तेरा अगला कदम क्या होगा। और एक मेरी गजल है, थोड़ी लंबी बहर की है और मैंने शायद कहीं भी नहीं पढ़ी है, मैं पहली बार पढ़ने जा रही हूँ, हो सकता है आप सबको पसंद आए। सुनो तुम्हें जब लगे ये मौसम बने सुहाना तो लौट आना। क्या कहने, सुनो तुम्हें जब लगे ये मौसम बने सुहाना तो लौट आना, और जिस जिंदगी में खुशी की कोई रमख ना पाना तो लौट आना, तो लौट आना, जो जिंदगी में खुशी की कोई रमक न पाना तो लौट आना। और उदास आंखों से आईने में जब अपने चेहरे का अक्स तकना, उदास आंखों से आईने में जब अपने चेहरे का अक्स तकना, जो अहदे माजी के याद आने पे मुस्कुराना तो लौट आना, जो अहदे माजी के याद आने पे मुस्कुराना तो लौट आना। और हमें तो अब इन मोहब्बतों पर यकीन नहीं है, हम यही हैं, हमें तो अब इन मोहब्बतों पर यकीन नहीं है, सो हम यही हैं, तुम्हें ही फिर हो अगर मोहब्बत को आजमाना तो लौट आना। क्या बात है भाई, वाह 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 वाह, हमें तो अब इन मोहब्बतों पर यकीन नहीं है, सो हम यही हैं, तुम्हें ही फिर हो अगर मोहब्बत को आजमाना तो लौट आना। और जो शाहराहें अजाब गुजरे, जो मंजिलों के सराब गुजरे, जो शाहराहें अजाब गुजरे, जो मंजिलों के सराब गुजरे, जो थक के चाहो पुराने रस्तों पे लौट आना तो लौट आना। क्या बात है, थक के चाहो पुराने रस्तों पे लौट आना तो लौट आना। और कुछ और जब ढूंढने की खातिर कभी दराजें अगर पलटना, कुछ और जब ढूंढने की खातिर कभी दराजे अगर पलटना, दिखाई दे जाए खत हमारा कोई पुराना
को लौट आना। क्या बात है बाजी, वाह वाह। कुछ और जब ढूंढने की खातिर कभी दराजे अगर पलटना, दिखाई दे जाए खत हमारा कोई पुराना, तो लौट आना और किसी की आंखों में झांकने पर नजर ना आए अगर मोहब्बत, किसी की आंखों में झांकने पर नजर ना आए अगर मोहब्बत, किसी हथेली पे रंग बुए हिना न पाना तो लौट आना। क्या बात है, क्या बात। किसी की आंखों में झांकने पर नजर ना आए अगर मोहब्बत, किसी हथेली पे रंग बुए हिना न पाना तो लौट आना। बहुत शुक्रिया। और एक गजल के चंद अशआर और अगर वक्त हो तो। कि क्या शौक है आशुफ्ता सरी ढूंढ रहे हो, क्या शौक है आशुफ्ता सरी ढूंढ रहे हो, सहरा में कोई शाख हरी ढूंढ रहे हो। क्या बात है। क्या शौक है आशुफ्ता सरी ढूंढ रहे हो, सहरा में कोई शाख हरी ढूंढ रहे हो, और मंजिल से जो वाकिफ है ना राहों से खबरदार, मंजिल से जो वाकिफ है ना राहों से खबरदार, उन लोगों में तुम राहवरी ढूंढ रहे हो। क्या बात है, क्या बात। अब बारिश की तमन्ना है तो बादल को पुकारो, अब बारिश की तमन्ना है तो बादल को पुकारो, क्यों गर्म हवाओं में तरी ढूंढ रहे हो। क्या बात है। और एक मेरी नज्म है जो अभी मैंने, इन लोगों का इसरार था कि मैं आप सबसे पहली बार मैं आप सबको सुना रही हूँ। हाजरीन, ये नज्म के बारे में ये है कि हुस्न व इश्क की बात जो जमाने ने समझा हुआ, मेरी गुजारिश यही थी कि बाजी ये नज़्म ज़रूर पढ़ें। तो आप इस नज़्म को सुनिए और सोचिए, इस नज़्म को अपने साथ लेके जाइए ज़रूर। कि इसका उन्वान है हुस्न और इश्क। तो खूब दुनिया ने ये तूफान उठाया हुआ है, खूब दुनिया ने ये तूफान उठाया हुआ है, हुस्न और इश्क का बाजार सजाया हुआ है, और हुस्न को दीद की तस्कीन समझता है जहाँ, हुस्न को दीद की तस्कीन समझता है जहाँ, इश्क को फितरत रंगीन समझता है जहाँ, और इश्क के नाम का परचम जो उठाए हुए हैं, हुस्न को हासिले बिनाई बनाए हुए हैं, इश्क के नाम का परचम जो उठाए हुए हैं, हुस्न को हासिले बिनाई बनाए हुए हैं, वो तो समझे ही नहीं हुस्न की अजमत क्या है, इश्क की शान है क्या, असल हकीकत क्या है, और हुस्न पाबंद खदो खाल और सरापा तो नहीं, हुस्न पाबंद खदो खाल और सरापा तो नहीं, इश्क बस हुस्न पे मरने का इरादा तो नहीं, और हुस्न बस नाजो अदा जुल्फे गिरागीर नहीं, हुस्न बस नाजो अदा जुल्फे गिरागीर नहीं, इश्क भी कैद नहीं पैर की जंजीर नहीं। क्या बात। हुस्न बस नाजो अदा जुल्फो गिरागीर नहीं, इश्क भी कैद नहीं पैर की जंजीर नहीं, और हुस्न बेपर्दा गुदाजी का तमाशा भी नहीं, इश्क बस दौरे जवानी का तकाजा भी नहीं, और हुस्न को आँख की सरहद से निकल कर देखो, हुस्न को आँख की सरहद से निकल कर देखो, इश्क को जहन की हर हद से निकल कर देखो, और हुस्न को जिस्म के पिंजरे से हटा कर समझो, इश्क का दायरा शौक बढ़ा कर समझो, और हुस्न सयाल है बेऐब है बेदाग भी है, हुस्न सयाल है बेऐब है बेदाग भी है, इश्क है बादे सबा बुए समन बाग भी है। क्या कहते हैं। हुस्न सयाल है बेऐब है बेदाग भी है, इश्क है बादे सबा बुए समन बाग भी है, और हुस्न फूलों में परिंदों में फिजा में ढूंढो, हुस्न फूलों में परिंदों में फिजा में ढूंढो, इश्क रिश्तों में किताबों में दुआ में ढूंढो। क्या बात। हुस्न फूलों में परिंदों में फिजा में ढूंढो, इश्क रिश्तों में किताबों में दुआ में ढूंढो, हुस्न जब नूर में और शय में नजर आएगा, हुस्न जब नूर में और शय में नजर आएगा, इश्क भी इश्क इलाही में बदल जाएगा। क्या बात। बहुत शुक्रिया।